पता नहीं क्यों गाइस, आज बहुत ही तेजी से तूफानी हवा चल रहा था और मुझे लगा कि मैं आज आपके लिए वीडियो बना ही नहीं पाऊंगा। और इधर का मौसम इतना जल्दी जल्दी चेंज हो जाता है कि आपको समझ में भी नहीं आएगा। जैसे कि अभी देखो सनलाइट है लेकिन तूफानी हवा चल रहा है, पता नहीं कैसे। और वीडियो बनाने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम हुआ क्योंकि हमारा कैमरा स्टैंड बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल हो रहा था। तो आपको पता है मैंने क्या किया, कैमरा स्टैंड को चारों तरफ से बांध दिया, बस हो गया काम। तभी तो मैं आपको अभी इतना अच्छा वीडियो दिखा पा रहा हूँ, नहीं तो आज वीडियो भी नहीं बना पाता। आपको और एक बात बोलू, मुझे इस वीडियो पे 10,000 लाइक चाहिए, कर दो ना। बस ऐसे ही मांग लिया, ऐसा भी नहीं है कि मैंने इस वीडियो पे बहुत ही ज्यादा मेहनत किया। और हाँ, मुझे आप पे भरोसा है, मैं जो भी बोलता हूँ वो कर ही देते हो। तो थैंक यू सो